10 ऐसा साउंड इफेक्ट जो आपको अपनी वीडियो में लगाने ही चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। और इस वीडियो का सारा क्रेडिट इनको जाता है। अगर आपको इनके डाउनलोडर्स चाहिए तो मैं उनका चैनल का लिंक दे दूंगा और वीडियो का भी लिंक दे दूंगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बाय।